पिजन, ये एक मेरी कबूतरी है, गोल्डन कबूतरी। इसको हो गया है नज़ला ज़ुकाम, रेशा, बहुत शदीद किस्म का रेशा है। और ये आवाज़ सुन रहे हैं, खर खर की आवाज़ भी आ रही होगी आप लोगों को। और मुंह खोल के ये सांस ले रही है। ये देखें किस तरह मुंह खोल के ये सांस ले रही है। बहुत शदीद इसको रेशा हो गया है और दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। आज सुबह मैंने देखा है, बिल्कुल कुछ खा पी भी नहीं रही थी। अभी मैं घर आया हूँ, इसकी दवाइयाँ भी लेके आया हूँ। और ये देखें, अभी मैंने इसको सीरीलैक दिया है। ये अभी बना के रखा है मैंने इसको। अभी मैंने सीरीलैक दिया है, 15 सीसी सीरीलैक बना के दिया है। और इसका मैं इलाज करने लगा था, फिर मैंने कहा भाइयों के साथ भी शेयर कर दूँ। इसका कोई मुश्किल इलाज नहीं है, बहुत ही आसान और सिंपल सा इलाज है। अव्वल तो इसको एक डोज से ही फ़र्क पड़ जाएगा। अगर उससे फ़र्क ना पड़े तो फिर और दवाइयाँ जो मैं आपको बताऊंगा वो मिक्स करके कूट के आपने देनी है। और इंशाल्लाह ये 2 दिन में दूंगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। 2 दिन इस वजह से कि इसका ज़ुकाम रेशा बहुत ज़्यादा है, इसका नाक मुकम्मल बंद है। ये देखें, मुंह खोल के ये सांस ले रहा है। ये देखें, सुबह ये मैं बाजरा इसके सामने रख के गया था, इसने बिल्कुल भी नहीं खाया, उसी तरह पड़ा हुआ है। तो ये अभी इसकी खर खर की आवाज़ें भी आ रही हैं। तो शदीद रेशा हो गया इसका, बहुत ज़्यादा तेज़ रेशा। एक होता है ना आम नज़ला ज़ुकाम वगैरह, तो उसके लिए तो एक वाइब्रामाइसिन कैप्सूल आता है ग्रीन कलर का, वो भी चल जाता है। वेलोसेफ आता है, वो भी चल जाता है। लेकिन इसका रेशा काफ़ी हद तक है, बहुत ज़्यादा है। ये देखें, मुंह खोल के सांस ले रहा है, ये भी बहुत मुश्किल से सांस ले रहा है मुंह खोल के। अगर आपके कबूतरों में रेशा ज़ुकाम है, वाइब्रामाइसिन कैप्सूल दे दें। कैप्सूल का चौथा हिस्सा ऊपर से 5 सीसी पानी दें। अगर वाइब्रामाइसिन नहीं तो ये वेलोसेफ आती है कैप्सूल है, ये भी 500 mg मैंने ली है। जिस कैप्सूल का चौथा हिस्सा आप कबूतर के मुंह में डाल दें, ऊपर से 5 सीसी पानी दे दें, सुबह शाम देना है। अगर इससे भी कबूतर को आराम नहीं आता तो फिर और 4 चीज़ें, 4 टैबलेट लेनी है। 3 टैबलेट हैं, एक कैप्सूल है, वो मिक्स करके आपने कबूतर को देनी है। अभी चूँकि रात का टाइम है, रात 11 बजे का टाइम है, मैं सुबह काम पे जाता हूँ, रात को आता हूँ। तो अभी मैं इसको अभी दवाई बना के दूंगा। इंशाल्लाह ये कल तक काफ़ी बेहतर हो जाएगी, नहीं तो परसों बिल्कुल डंडा सर्विस हो जाएगी। ये दवाइयाँ 184 रुपये की आई हैं। वेलोसेफ 500 mg कैप्सूल मैंने 2 लिए हैं, आप लोगों ने एक लेना है। ये तो वैसे कबूतर के गले में डाल देना है चौथा हिस्सा। अगर इससे आराम नहीं आता तो फिर आपको चाहिए ये 4 चीज़ें। पैनाडॉल 1 टैबलेट, 1 टैबलेट फ्लैजल जो मशहूर ज़माना है, पैनाडॉल भी मशहूर ज़माना है। और ये एक एरेथ्रोसिन, एरेथ्रोसिन टैबलेट है, एक ये लेनी है। और एक ये एंटीबायोटिक कैप्सूल है एजोमैक्स। एजोमैक्स के नाम से आता है, अज़ैथ्रोमाइसिन इसका फार्मूला है। और एंटीबायोटिक है, ये भी आपने ले लेना है कैप्सूल। दोबारा सुन लें कि एक टैबलेट पैनाडॉल, 1 टैबलेट फ्लैजल, 1 टैबलेट आपने एरेथ्रोमाइसिन लेनी है। और एक कैप्सूल जो है ना एजोमैक्स अज़ैथ्रोमाइसिन, एक कैप्सूल ये लेना है। इन तीनों टैबलेट को आपने अच्छी तरह पीस लेना है। इन तीनों टैबलेट को पीसने के बाद ये देखें मैंने पाउडर बना लिया है। ये एजोमैक्स का कैप्सूल आपने इसमें मिक्स कर लेना है। मैं अकेला बंदा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, चलो मैं इसको खोल के मिक्स करके आपको बताता हूँ। ये देखें, ये वाइट पाउडर होता है, ये देखें, ये मैं इसमें मिक्स कर रहा हूँ। इस तरह पाउडर भरने के बाद आपको चाहिए ज़ीरो साइज़ के कैप्सूल। क्योंकि मेरे पास कैप्सूल नहीं थे, ख़ाली कैप्सूल ये पंसार की दुकानों से मिल जाते हैं, जो होलसेलर होते हैं उनसे दवाइयों के ये कैप्सूल मिल जाते हैं। ये मेरे पास मॉक्सल था, उसको मैंने ख़ाली किया है, कैप्सूल को फेंक दिया है दवाई को। और ये पैकिंग मैंने जो है ना मुझे चाहिए थी, इसका ये 250 mg का होता है, तो इसको मैं आधा भरूँगा, 125 mg। और इसको भरने के बाद अगर आपको ज़ीरो साइज़ के कैप्सूल मिल जाएं तो वो आपने भर लेना है फुल। अगर नहीं है तो चलो इसको मैं
आधा भर लेता हूँ। ये कैप्सूल मैंने भर ली है आधा, ठीक है। और अभी इस कबूतरी को देने लगा हूँ। आप लोगों ने भी इसी तरह दवाई बनानी और कैप्सूल बना लेना है। अगर बेहतर तो यही, आप पहले वेलोसेफ का चौथा हिस्सा दें, 2 दिन, 1 दिन दें, सुबह शाम दें, आपको खुद ही फ़र्क महसूस हो जाएगा। अगर उससे ना हो तो फिर आप ये दवाइयाँ लेके आएँ। 3 टैबलेट हैं, 1 कैप्सूल है। फिर इसको पीस के आपने 0 साइज़ का कैप्सूल भर लेना है और कबूतर के मुंह में डाल देना है दाना देने के बाद। ये कैप्सूल को गीला करके आप सिर्फ इसके कबूतरी के मुंह में डाल दें। बस इतना सा इलाज है। आपने ये कैप्सूल देने के बाद कबूतर को बंद कर देना है, छोड़ देना है। इंशाल्लाह कल रात इसको एक और कैप्सूल यही बना के दूंगा और ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोस्तों तो ये कबूतरी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। इसका रेशा, नज़ला और बिल्कुल ठीक हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने भी इसी तरह इलाज करना है, इंशाल्लाह आपका कबूतर बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएगा। अब इसको मैंने ज़मीन पे छोड़ के भी आप लोगों को चेक करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल हेल्थी और एक्टिव है, ऐसे जैसे ये बीमार थी नहीं। पहले इसकी हालत कैसी थी और अब माशाल्लाह कैसी है। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी मिल जाएं।